Thank you. Mr. Muaz bin Ashraf, second position, first year MBBS. Please, sir. Ms. Sabah Badul, third position, first year MBBS. Ms. Fabia Bukhari, second position, second year MBBS. Sayyad Musab Raza, third position, second year MBBS. Second position, Zikriya Javed Rathod, third year MBBS. Third position, Mr. Farhan Nazir, yes, third year MBBS. Thank you. First position, Mr. Israr, third year MBBS. Yes, sir. Third position, Ms. Manail Ahmed, third year MBBS. Yes. Thank you. First position, Ms. Maryam Imran, fourth year MBBS. Third position, Hafiz Muhammad Israrul Haq, fourth year MBBS. Second position, Ms. Sadia Rana, fourth year MBBS. Ms. Daraksha Parveen, she has got it two scholarships, first position in first year and second position in second year. Ms. Daraksha Parveen. She has got it consecutive positions in respective 2 years. Ms. Khadija Tul Kubra. Ms. Khadija Tul Kubra, she also got it 2 scholarship, second position, second year MBBS, second position, third year MBBS. Ms. Hiba Faisal, she also got it 2 position, third position, second year MBBS, and second position in first year MBBS, 2 scholarships. Ms. Resham Farah. Ms. Resham Farah, the first position, fourth year MBBS, she is the pass out candidate of the current batch. चलो बेटा पकड़ो जी सर सर जाओ बेटे थैंक यू सर प्लीज टेक सीट ऑल दिस स्कॉलरशिप 2 lakh rupees ईच स्कॉलरशिप नाउ बाय लास्ट आई एम वेरी थैंकफुल टू आवर गेस्ट द रेस्पेक्टेड Chancellor Pir Sultan Al Arifin Sahab for his grace blessing in this event and the thoughtful and provoking speech and the words of wisdom that generated a source of energy within us. Sir, thank you for your presence. We are very thankful the guest of honor, Sir Atik Sahab,
his presence is very important, and we are very thankful for sparing a valuable time from his busy schedule for this event. We are very thankful for the Justice Abdul Hamid Saab for your presence in this event, and we are very thankful for the our worthy Vice Chancellor General Waqar Saab for his presence, and especially we are thankful. Always he stand by us, guide us, motivated us in all the events and situation. Last but not least, we are very thankful for the distinguished guests, the faculty of the Muhyiddin Islamic Medical College, of MIPS, Muhyiddin Islamic Institute of Pharmaceutical Sciences, distinguished guests from the district management, distinguished guests from the district headquarters hospital Mirpur, especially the principal MBBS Medical College, Professor Imran Azam Bhatt Sahab, thank you for your presence throughout the event, and the distinguished faculty from the MBBS Medical College, and my ever dear and near students, thank you for your presence and interest. And we are very thankful because such type of the events, and especially the such dimensional events, are not easy to conduct just overnight. Definitely the efforts are required. Alhamdulillah, with the blessing of the institute, we have the devoted team, and I would like to say thanks especially for my team, the vice principal Professor Shakil Ghani Saab, the admin supervisor and project director Hafiz Yasin Saab, the admin supervisor Haji Shah Saab, for his devotion and the devoted work, and especially for the organizing such type of the events. I request worthy Chancellor sir, please come on here just to give the shields to our guest of honor Sardar Atiq Ahmed Khan Saab, the special guest for this event. And I request worthy Vice Chancellor General Waqar Saab, sir, please. The big hands for Sardar Atiq Ahmed Khan Saab for his presence. Now I request Justice Abdul Hamid Khan Saab, sir, please. Now the guest shield for our respected guest, retired Justice Abdul Hamid Khan Saab, for his presence in this second seminar. Sir, please, thank you. Now I request Worthy Chancellor Professor Pir Sultan Rafin Saab, sir, for the special dua. दुआ करनी है आपने अपने लिए भी, अपने कॉलेज के लिए भी, अपने असातिज़ा किराम के लिए भी, और अपने वालिदैन के लिए भी जिन्होंने अपने खून पसीने की कमाई आप पर सर्फ की और मुल्क व मिल्लत के लिए आपको एक बहुत बड़ा ख़जाना बनाया। और आज की दुआ में आपने फौजी जवानों को याद रखना है, और बिलखसूस सरदार अतीक अहमद ख़ान साहब, अल्लाह ताला इनका वजूद सलामत रखे, इनके स्टाफ के बड़े मायानाज मेंबर जो पिछले दिनों एक्सीडेंट में शहीद हो गए,
उनका नाम जनाब नदीम सिद्दीकी साहब हैं और वो बहुत बड़े मारूफ साफ़ी रहे। एक्सीडेंट में उनकी शहादत हुई, उनकी अजमत के लिए, उनकी मगफिरत के लिए, बुलंदी दराजात के लिए आपने दुआ करनी है और दुआ में इस कॉलेज को नहीं भूलना आपने। ये चंद दिनों चंद सालों के लिए नहीं बना, ये मुल्क मुल्लत की इज्जत हो, तामीर हो, तदहीर और तनवीर के लिए बना है, आपने इसके लिए दुआ करनी। आमीन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाक़िबतुल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाए वल मुरसलीन इलाहुल आलमीन। शेखुल आलम सेमिनार इसका लम्हा लम्हा अपने दरबार में मुस्तजाब फरमा, शुरकाए सेमिनार की हाजिरी कबूल मंजूर फरमा। इलाहुल आलमीन मर्द दरवेश के साथ आज इस महफिल की निस्बत है, इलाहुल आलमीन इस सारी महफिल का सवाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से उन्हें अता फरमा, उन्हें लम्हा लम्हा दराजात की बुलंदी अता फरमा। इलाहुल आलमीन जो मिशन उन्होंने शुरू किया था, जो जिसका ताल्लुक तामीर से भी है, जिसका ताल्लुक तत्हीर से भी है, जिसका ताल्लुक जाहिर से भी है और जिसका ताल्लुक बातिन से भी है, छोटे से लेकर बड़े तक मर्द ख़वातीन वो सारे के सारे इस मिशन के दामन में आते हैं। दुआ फरमाएं जो मिशन उन्होंने शुरू किया था अल्लाह इज्जत व अजमत के साथ इसे हम किनारे खैर फरमाएं। इलाहुल आलमीन यहाँ पढ़ने वाले तलबा व तालिबा जिन्होंने अपने मुस्तकबिल को इस कॉलेज के दरो दीवार से मुंसलिक कर लिया है, इलाहुल आलमीन उन नामों की बरकत से जिन नामों का इस पर साया है, इलाहुल आलमीन इन तलबा व तालिबात को दीन में भी कामयाबी अता फरमा, दुनिया में भी कामयाबी अता फरमा, आखिरत में भी कामयाबी अता फरमा। इलाहुल आलमीन ये असातिज़ा किराम जो कभी हॉस्पिटल में नजर आते हैं और जो यहाँ कभी क्लासों में नजर आते हैं, दौड़ते दौड़ते नजर आते हैं, नूर तकसीम करते करते नजर आते हैं, लोगों के दर्द और इलाज में मसरूफ नजर आते हैं, इलाहुल आलमीन इन्हें दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता फरमा। इलाहुल आलमीन इदारे के दो मजबूत सुतून इन्हें भी हिफाजत और किफालत नसीब फरमा। मेरे मुर्शिदे गिरामी के साथ जिन्होंने वफा की है और हया के साथ कदम मिला के आदाब के दायरे में रहकर जो उन्होंने खिदमात सर अंजाम दी है, उन्हें भी दीन और दुनिया की सरफराजी खुदा नसीब फरमाए। अल्लाह आपके वालिदैन को इज्जत और आबरू नसीब फरमाए, उनकी जो तमन्नाएं और मुरादें आपसे मुंसलिक हो चुकी है, रब्बे जुल जलाल उनकी मुरादें पूरी फरमा, उनकी तमन्नाओं को तकद्दुस अता फरमा के कामयाबियों से हम किनार फरमा। इलाहुल आलमीन यूनिवर्सिटी हो, मेडिकल कॉलेज हो, मदारस हो, मसाजिद हो, मेरे मुर्शिदे गिरामी का ये निज़ाम जो जाहिरी और बातिनी तत्हीर और तामीर के जिम्मेदारियों में मसरूफ है, इलाहुल आलमीन से कामयाबियों से हम किनार फरमा दे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। अफवाज पाकिस्तान के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उन्हें हिफाजत और किफालत नसीब फरमाए। अल्लाह उनके जोश, उनके जज्बों में ईमानी हरारतों को जो उसने वदियत कर रखा है, अल्लाह वो जोश और वो ईमानी हरारतें करार पजीर फरमाए। इलाहुल आलमीन जो अपने सर अपने हथेलियों पर रखकर दुश्मन की आंखों में आंख डालकर पाकिस्तान को सही मानों में पाकिजगी अता करने वाले ये अफवाज, खुदा इनकी इज्जत व अजमत को सलामत रखे और जो शहीद हो गए अल्लाह उनकी शहादत को कबूल और मंजूर फरमा और उनके वालदेन को सब्र करार नसीब फरमा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। आपके इस प्रोग्राम को बराहे रास्त लाइव भी नशर किया जा रहा है सोशल मीडिया के जरिए और सैकड़ों की तादाद में वो आंखें और दिल आपसे मुंसलिक हो चुके हैं, उनके लिए भी दुआ करें अल्लाह उनकी हाजिरी भी कबूल फरमाए, उनकी मोहब्बतों का बदला भी खुदा दीन और दुनिया में उन्हें अता फरमाए, उनकी मुरादें भी खुदा पूरी फरमाए, हम सब की मुश्किलात खुदा दूर फरमाए, जवाल और वबाल से खुदा बचा के रखे, अल्लाह आप में से हर एक को साहिब कमाल फरमाए। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। Thank you.